आखिर पंजाब बाढ़ संकट के बीच क्यों चर्चा में है? जिसका खेत उसकी रेत योजना, क्या यह किसानों की जिंदगी बदलने वाली योजना साबित होगी या फिर एक और छलावा? 30 सेकंड रुकी। असल में मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान ने किसानों के अधिकारों के लिए एक ऐतिहासिक फैसला लिया है। इस योजना के तहत जिन किसानों के खेतों में बाढ़ के कारण रेत भर गई है, अब वे उस रेत को खुद निकाल सकते हैं। किसान चाहें तो इस रेत को बाजार में बेच सकते हैं या फिर अपने घर की मरम्मत और निर्माण में इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी अब उन्हें मिलेगा सीधा आर्थिक लाभ और उनकी मुश्किलें होंगी कम। सबसे बड़ी बात, किसानों को 31 दिसंबर 2025 तक बिना किसी परमिट या सरकारी अनुमति के अपने खेतों से रेत निकालने की पूरी छूट रहेगी। तो क्या यह योजना किसानों की जिंदगी में सचमुच बदलाव लाएगी?